शुरू करते हैं। अब प्यार मोहब्बत से हो रही है तो शुरुआत उसी से कर देते हैं। और पहली लाइन से आप लोग का प्यार चाहूंगा, उम्मीद करता हूँ कि कुछ अच्छा लिख पाया हूँ कि नहीं बताइएगा, पूरा निर्णय आप ही करेंगे कि कुछ इस तरह खुद को आजमाता हूँ मैं, कुछ इस तरह खुद को आजमाता हूँ मैं, टूट कर हूँ लिखता फिर उसे गाता हूँ मैं। विनर की तरफ से, आप हम सब एक विनर ही हैं तो सबकी तरफ से बोल रहा हूँ कि जितना नन्हा नौका समझना है तू समझ लेना मुझे, जितना नन्हा नौका समझना है तू समझ लेना मुझे, पर खुश हूँ कि लहरों से टकराता हूँ मैं। कुछ इस तरह से खुद को आजमाता हूँ मैं, टूट कर हूँ लिखता फिर उसे गाता हूँ मैं। दो लाइन और इसमें है कि बहुत अंधेरा कर रखा है कुछ नापाक इरादों ने यहाँ, बहुत अंधेरा कर रखा है कुछ नापाक इरादों ने यहाँ, इसलिए अपने लफ्जों का एक दिया जलाता हूँ मैं। और आजकल जिन सितम गर्दों का किला बहुत ऊंचा हो चुका है, ध्यान चाहूंगा सबका कि आजकल सोच लेना अपने अपने ये जो हो कि आजकल जिन सितम गर्दों का किला बहुत ऊंचा हो चुका है उनकी बुनियाद ना हिला पाया तो क्या दीवार तो हिलाता हूँ। फिर उसे गाता हूँ मैं कि क्या पता किस दिन किसी के सीने में एक आग दहक जाए, क्या पता किस दिन किसी के सीने में एक आग दहक जाए, बस यही सोच कर हर दफा एक चिंगारी को भड़काता हूँ मैं, कुछ इस तरह खुद को आजमाता हूँ मैं, टूट कर हूँ लिखता फिर उसे गाता हूँ मैं। तो अब लेवल पे आ जाते हैं जो लिखते हैं, ये तो ठीक था माहौल बना दिया, अब साथ दे देना, इसका मतलब ये नहीं कि आगे साथ ना दे देना भाई। तो एक गीत लिखिए, प्रेम गीत है, कोशिश करता हूँ तरंगों में सुनाने की, कुछ अगर गा पाया तो। कि अपने लफ्जों में जो वर्णन अक्सर मैं सुनाता हूँ, अपने लफ्जों में जो वर्णन अक्सर मैं सुनाता हूँ, तुमको ही हूँ लिखता फिर तुमको ही मैं गाता हूँ, अपने लफ्जों में जो वर्णन अक्सर मैं सुनाता हूँ, तुमको ही हूँ लिखता फिर तुमको ही मैं गाता हूँ। अब आगे सुनिए और अपनी अपनी वाली का ध्यान करिए, अपनी अपनी का ध्यान करो, दूसरे की मत करना बस। और कि अदाएं तुम्हारी चंचल है और बातें भोली भाली हैं, अदाएं तुम्हारी चंचल है और बातें भोली भाली हैं, तुमसे ही हम भरे हैं वरना ये जीवन तो खाली है। तुम हो तो हर पल सुंदर है, हर मौसम लागे सावन है, होता है ना पतझड़ भी अच्छा लगता है। कि तुम हो तो हर पल सुंदर है, हर मौसम लागे सावन है, भाव तुम्हारे निर्मल है और देह तुम्हारे पावन है, पावनता की साथ देना कि पावनता की इस धारा में मैं बहता सा जाता हूँ, तुमको ही हूँ लिखता फिर तुमको ही मैं गाता हूँ। अब देखना सुंदरता की थोड़ी सी हम भी व्याख्या करते हैं और लेवल देख लेना, ये इंजीनियर है यही हम ही कर सकते हैं, हम पता है इंजीनियर ही कर सकते हैं। लेवल देखना सुंदरता की कि सुंदर तन है सुंदर मन है, सच बोल रहा हूँ, लेवल देखना, सुंदर तन है सुंदर मन है, सुंदर तेरी परछाई है, बिन बोले तू सब जाने है, प्रेम में कितनी गहराई है, जर्रा जर्रा इस तरह की जर्रा जर्रा महक उठे जब आंचल तेरा लहराता है, तेरे आने से दिल झूमे लब मेरा मुस्काता है, तुमसे ही है जाना जो मैं प्रेम का बोध कराता हूँ, तुमको ही हूँ लिखता फिर तुमको ही मैं गाता हूँ। और एक आखिरी मत सुनाऊंगा कि नयन तुम्हारे दर्पण है, जब ये लाइन सुनाता हूँ तो मुझे अपनी अपनी लिखी एक लाइन याद आती है कि न जाने कल क्या अपनी तकदीर है, न जाने कल क्या अपनी तकदीर है, पर आज उसकी आंख में मेरी ही तस्वीर है। लाइन सुनना कि नयन तुम्हारे दर्पण है और बोल तुम्हारे गीत लगे, नयन तुम्हारे दर्पण है और बोल तुम्हारे गीत लगे, मन मेरा तेरी ओर हुआ और मुझसे ही विपरीत लगे, सारे दर्द को भूल गया जब
खिलती तेरी सूरत है, मेरे अंदर तू ही तू है, प्रेम की तेरी मूरत है। और तुमको तो मैं कर लूं हासिल, खुद को खोया पाता हूँ, तुमको ही हूँ लिखता फिर, तुमको ही मैं गाता हूँ। और कुछ लाइन बोल करके अब खत्म करूंगा कि कुछ आदत है अपनी कि हम हार के भी हार नहीं मानते। सारे लोग से बोल रहा हूँ, सारे नए लड़के हैं, सारे हम भी उसी में से हैं, तो फिर बोल रहा हूँ कि कुछ आदत है अपनी कि हम हार के भी हार नहीं मानते, जब तक प्यार मुकम्मल ना हो उसे प्यार नहीं मानते। दुनिया कह रही है कि इश्क का परवान हम पे चढ़ा हुआ है, दुनिया कह रही है कि सिर्फ उसी को ऐसा लगता है कि दुनिया कह रही है कि इश्क का परवान हम पे चढ़ा हुआ है, बस तुम्हें ऐसा लगता है कि हम इश्क में इजहार नहीं मानते। कि और एक कुछ इस तरह की, यूं तो हर रात तुमसे ख्वाबों में मिल लिया करते हैं, यूं तो हर रात तुमसे ख्वाबों में मिल लिया करते हैं, पर जब तक तेरी रूह ना महसूस हो हम उसे दीदार नहीं मानते। और लास्ट लाइन है, और हर उस राइटर की तरफ से लिखना चाहूंगा जो प्यार मोहब्बत में लिखता है कि ये शौक है अपना जो इश्क पे लिख दिया करते हैं। गौर फरमाइएगा कि ये शौक है अपना जो इश्क में लिख दिया करते हैं, वरना हम खुद को इश्क में लाचार नहीं मानते।